नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं रोहित मोबाइल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ। यहाँ पे जो है मेरे पास अभी एक फ़ोन है, वो है सैमसंग का 1200 वाई फ़ोन। और इस फ़ोन के अंदर जो प्रॉब्लम है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको आवाज़ इसका सुनाता हूँ। जैसे कि ये फ़ोन में जब हम स्पीकर में बात करते हैं, ईयर स्पीकर में, तो इस फ़ोन में जो है आवाज़ नहीं आता है, या आता भी है तो बहुत कम आवाज़ कट कट के आता है। जैसे कि हम हैंड फ्री भी किए हुए हैं तो आवाज़ कट कट के आ रहा है। ठीक है, तो आज का इस वीडियो में आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाऊंगा कि आखिर ये प्रॉब्लम है कहाँ से। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम करते हैं फ़ोन को फटाक से ऑन कर लेते हैं, फ़ोन को ओपन कर लेते हैं। अब जो है यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले एक बात बताना चाहता हूँ कि इस फ़ोन में जो है दोस्तों, मान लीजिए यदि कभी आपका ईयर स्पीकर कट जाए या रिंगर कट जाए, तो इसका सप्लाई जो है दोस्तों, सबसे रिंगर का सप्लाई जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है इसका सप्लाई जो है यहाँ से यहाँ तक का, देखिए ये इस साइड से जो है यहाँ तक का सप्लाई है और यहाँ से यहाँ तक का सप्लाई है। मान लीजिए यदि देखिए आप मल्टीमीटर के माध्यम से सप्लाई चेक कर लीजिए, यदि कटा हुआ है तो मान लीजिए जब कट जाए आपका स्पीकर तब का ये सल्यूशन है। ठीक है, फिलहाल तो मेरा आवाज़ कट करके आ रहा है, तो यहाँ पे जो है यहाँ से कोई प्रॉब्लम है नहीं। मैं आपको बता रहा हूँ कि आखिर ये प्रॉब्लम है कहाँ से। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ये ओपन कर ले रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों देखिए इसका जो रिंगर आईसी है वो यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए ये जो है रिंगर आईसी है, और पहले से मैं एक बोर्ड पहले से ही यहाँ पे तैयार कर रखा हूँ। इसका रिंगर आईसी मैं रिमूव करके उसमें लगाने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे जो है दोस्तों हमें करना है रिंगर आईसी चेंज। ठीक है, उसके लिए यहाँ पे आप थोड़ा सा पेस्ट यूज करेंगे। सबसे पहले तो इस रिंगर आईसी को हम रिमूव कर लेते हैं। हो सकता है आपको सही से ना दिखे, क्योंकि मोबाइल जो है हम ऊपर रखे हुए हैं। यहाँ पे हम कीपैड पत्ते को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हम कर लिए हैं साइड। अब हम ये आईसी इसमें से रिमूव करके उसमें लगा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो है हम आईसी को बैठा दिए हैं। रिंगर आईसी था ये। ठीक है, यहाँ पे सही से चारों तरफ से आप देख लीजिए कहीं शॉर्ट तो नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है बैठ चुका है। अभी सर्किट को हम कर लेते हैं साइड, और उसके बाद जो है दोस्तों हम चेक करेंगे
आवाज़ की क्या हुआ है, मेरा कंप्लीट हुआ है या फिर से वही सेम प्रॉब्लम है। दोस्तों बहुत बार जो ये आवाज़ कट कट के आता है वो यहाँ पे जो है कैपेसिटर कुछ लगा हुआ, वो भी शॉर्ट होने के बाद जो है यहाँ पे कुछ इस तरह से ये प्रॉब्लम आता है। लेकिन फ़िलहाल तो हम ज़्यादातर इस केस में देखे हैं कि डिंगर ऐसे ही डैमेज हुआ है। तो दोस्तों हम मोबाइल को ले आए हैं अब अपने सामने, और यहाँ पे जो है रिंगर ऐसी आप देख सकते हैं, ये हम निकाले हैं इस फ़ोन के अंदर से, और दूसरा किसी डेड बोर्ड से हम लगाए हैं, ठीक है। क्योंकि ये ऐसी जो है पता ना मार्केट में मिलेगा या ना ही भी मिल सकता है, ऐसा नहीं है कि मिल ही जाए। तो फ़िलहाल तो आप सुन सकते हैं, ये ऑडियो जो है क्लियर आया है, कट कट के नहीं आया है। इससे पहले होता था क्या, ऑडियो जो है मेरा कट कट के आता था, ठीक है। अभी तो नहीं आया है, आगे अब देखते हैं क्या होता है। हम कॉलिंग करके जब चेक करेंगे उसके बाद ही पता चल सकता है आगे। दोस्तों बहुत बार ये चार्जिंग जैक से भी इस तरह का प्रॉब्लम तो फ़िलहाल जो है यहाँ पे जो है आवाज़ मेरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। देख सकते हैं, सुन सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो है कंप्लीट तो हो चुका है, ठीक है। आवाज़ आप सुन सकते हैं जो कि कंप्लीट है। पहले जो था ये आवाज़ कट कट के आ रहा था, ठीक है। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो कर दीजिए लाइक। यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो बगल में सब्सक्राइब का बटन होगा, उसे दबाकर मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।